जिस व्यक्ति को छींके आता है, जिस व्यक्ति को स्नीजिंग की प्रॉब्लम है, आप अपने घर बैठे कान पे सिंगल बिंदु से कैसे उपचार करेंगे, आइए जानते हैं। सबसे पहले पॉइंट जानते हैं कहाँ पर आता है। आप देखेंगे एक बिंदु आएगा यहाँ पे, ये बिंदु पे आप देखेंगे एक ऑरिकुलर सीड्स लेंगे इस तरीके से, और ये वाली पॉइंट पे आप लगा लेंगे। ये पॉइंट आप कंटिन्यू ट्रीटमेंट करें और क्या फ़ायदा मिले आप मुझे फीडबैक शेयर करें। धन्यवाद।